हेलो गाइस, देखो मेरे पापा न्यू कार ला गए और देखो इसमें सच में जूते बोलते हैं और देखो इसमें सच में कार है, रिमोट पर ये देखो। अच्छा दिखाओ खोल के। हाँ खोल के दिखाओ। इसमें रिमोट है तो इसमें पहले इनके सेल डालने के लिए जेब चलेगी। अच्छा निकाल के दिखाना कौन सी वाली है। इधर मेरी तरफ दिखाओ मुँह। वाओ देखो रिमोट दिखाओ उसका। रिमोट दिखाओ। ब्लू कलर है ना। ये ब्लू कलर है। अच्छा ये इसका रिमोट है ना। ठीक है सेल नहीं है। ठीक है अभी चला के देखते हैं।